बारिश हुआ था मंडी में, इतना कीचड़ है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, इतना कीचड़ है और इतना कीचड़ है कि क्या पता चला नहीं जा रहा। मुझसे ब्लॉग बनाने का सोच भी नहीं सकता हूँ। तो बोला चलो यहाँ से निकलता हूँ, रास्ता मिल गया थोड़ा सा मुझे निकलने का। चल भाई, ये देख कितना कीचड़ पड़ रहा है। मंडी में बहुत सारे कचरा इतना पड़ा हुआ है। तो सब्जी पे माशाल्लाह देने का 150 रुपये पड़ रहा है। 150 रुपये भी पड़ा हुआ है। बिस्मिल्लाह।